આઈઆઈટી આશ્રમ ખાતે આજ સ્પાર એ ની જે ટીમ છે તે આવી પહોંચ્યું છે મહત્વની બાબત એ છે કે ઘણી બધી મહેનત કરવા પછી ઘણા બધા રાહતો ઉજાગરા પછી એક આવી એક સફળતાનો સવાર આવતી હોય છે એન્જિનિયરિંગ ગવર્મેન્ટ ની અંદર એડમિશન લેવા માટે જ્યારે જે ઈ મેન્સ અને જે ઈ એડવાન્સ ક્લિયર કરવું પડતું હોય છે ત્યારે આઈઆઈટી આશ્રમ ખાતે એક સેલિબ્રેશન કરવામાં આવી રહ્યું છે કે ફર્સ્ટ ડ્રોઈંગ કાર્તિક બસન वनित गजर जो ना नाइनटी नाइन्ट। ना। नाइन पॉइंट स्टाइल शहर समग्र गुजरात में जरा स्थान प्राप्त करूर्मा जेट विद्यार्थी

कार्तिक बसन साथ जाशु के आ एक मेहनत आ मेहनत सफलता शिखरो सर करने कार्तिक फर्स्टली हार्टली कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रॉम द स्पार्ट टुडे तो न्यूज आज जेई मेन्स अप्रैल दो टाइम साल में एग्जाम कंडक्ट होती है अभी कितने परसेंटेज नाइन पॉइंट नाइन नाइन वन नाइनटी दिस वन इज सेकेंड टाइम हाँ सेकेंड टाइम कितनी मेहनत लगी बहुत बोल सकते हैं कि बहुत सालों की मेहनत लगती है एक सक्सेस अचीव करने के लिए यही फील्ड में आप आगे बढ़ना चाहते तो कितनी मेहनत हाँ मतलब कंसिस्टेंट हार्ड वर्क करना होता है तो आते रहते हैं हैं बट जो हमारे मेंटर्स होते पेरेंट्स होते हैं वो गाइड करते रहते हैं तो फिर मतलब हो जाता है दिन में कितने घंटे की पढ़ाई कर ऐसा फिक्स तो मैं नहीं रखता था बट कॉन्स्टेंट पढ़ाई करना रहता था और जितना गोल बनाया उतना अचीव कर फिर भी अ 6 टू 8 आवर्स तो हर दिन होता ही था कभी-कभी 10 आवर्स पर डे 10 आवर्स ओके कहते हैं कि सोशल मीडिया का जमाना है अभी सब लोग इसमें बहुत बिजी है कहीं ना कहीं instagram कहीं ना कहीं facebook whatsapp स्टेटस सब तो ये सारी चीजें आपको डिस्टरबेंस से लगी कि ना अ सर्टेनली पहले तो instagram पे आपका प्रोफाइल है कि नहीं instagram facebook नहीं बस whatsapp पे बात करता था वो सच में वेरी नाइस इंस्टाग्राम पर एकाउंट नहीं कार्तिक बच्चन साथ बात करे जा है दिवस में अभी नेक्स्ट स्टेप कौन सा फॉरवर्ड करना वन मंथ में जे एडवांस होगा उसमें तैयारी करना आपका ड्रीम क्या है कितना अचीव करना अभी तो एडवांस में जितना हो सके उतना अच्छा स्कोर आए ताकि ओल्ड आई में कोई अच्छी ब्रांच मिले उसके, बाद में क्या करना चाहता हूँ

વિદ્યાર્થીઓ જો જરા મહેનત કરતા હોય અને એક રાતો જાગીને જરા ઉજાગર થતા હોય ઉજાગર પોતાનું ભવિષ્ય ભાવી ઉજવળ બનાવવા માટે હોય સ્ટુડન્ટ હો અને સ્ટડી માં તમારે કોન્સન્ટ્રેટ કરવાનું હોય ત્યારે ઘણી બધી બાબતો એવોઇડ કરવી પડતી હોય છે જેવી રીતે સોશિયલ મીડિયાની વાત કરી અનેક ફંક્શન્સની વાત કરી તમામ જે વિદ્યાર્થીઓ છે તેઓના મોડે ખુશી જોવા મળી રહી છે કે આનંદ જોવા મળી રહ્યો છે કે રિઝલ્ટ સારું એવું પ્રાપ્ત થયું છે જાન્યુઆરીમાં એપ્રિલ અને જાન્યુઆરી મહિનામાં જે એક્ઝામ કન્ડક્ટ થાય છે ત્યારબાદ એક દોઢ મહિનામાં એડવાન્સ ની એક્ઝામ આવે છે અને તેમાં પણ ટોપ Hi. વિદ્યાર્થીઓ તેઓના પેરેન્ટ્સની સાથે અત્યારે ઉપસ્થિત થયા છે આઈઆઈટી આશ્રમ ખાતે વિદ્યાર્થીઓની સાથે સાથે જે પેરેન્ટ્સે ઘણી બધી મહેનત કરી હોય છે આજે તાળીઓનો ગળગળાટ જોઈ રહ્યા છો એ પોતાના જ મિત્રોએ कार्तिक के पेरेंट्स भी हमारे साथ जुड़े हुए उन्हीं से भी बात करेंगे सब जी पहला तो हार्टली कांग्रेचुलेशंस फ्रॉम द स्पार्क टुडे न्यूज योर सन गॉट 99.99 परसेंट है इन जे जब भी बंदा कोई स्टूडेंट सक्सेस होता है उसके पीछे उनके पेरेंट का बहुत ही बड़ा योगदान रहता है पहले तो आपके बच्चे को शुभकामना क्या देना चाहूँगा थैंक यू सो मच सर फॉर काइंड वर्ड्स शुभकामनाएं आई आश्रम को शुभकामनाएं कार्तिक को शुभकामनाएं आप सभी वेलविशर्स को uh, आप जैसा पूछ रहे हैं कि क्या संदेश देना चाहते हैं तो मेहनत स्टूडेंट लाइफ का एक अभिन्न अंग है हमेशा नए नए हाइर टारगेट्स आप सेट करते रहिए अचीव करने के लिए रियलिस्टिक एम बनाइए मेहनत कीजिए उसके लिए और जो सपोर्ट आपको अपने टीचर्स से लेनी हो वो लीजिए और फिर अपने गोल को और थोड़ा सा ऊपर कीजिए ये मूल मंत्र है इसे साथ लेके और कड़ी मेहनत से ही आपको लक्ष्य हासिल कर सकते हैं और ये एक आ, कंसिस्टेंट जर्नी है जिसमें आपको आगे बढ़ना ही है तभी आपको सेटिस्फेक्शन और प्राइड फील होगा कई बच्चे पेरेंट्स का सुनते हैं कई बच्चे पेरेंट्स को इग्नोर करते हैं उन स्टूडेंट को आपकी तरह से क्या होगा मैं ये कहना चाहूँगा बच्चों बच्चों का जो ये स्टूडेंट लाइफ है वो बनाने का एक की एक प्रक्रिया है बच्चे खुद से भी मेहनत करते हैं और जहाँ जहाँ उनको आपके सपोर्ट की जरूरत पड़ती है बच्चे को कभी भी आप डिसअटेंड नहीं कीजिए आप चाहे तो बच्चा आपको खुद बताए या आप खुद गेस कीजिए कि बच्चे को कहाँ जरूरत पड़ रही है वहाँ हर समय वो बच्चा आपसे सपोर्ट पूछता है आप उसको सपोर्ट दीजिए उसकी गलतियों को उसके सुधार में कन्वर्ट करने के लिए क्या उपाय हो सकते हैं क्योंकि आप उसे ज्यादा मेच्योर हैं आप जैसा करेंगे बच्चा वैसा देखेगा सीखेगा और आपसे इंस्पायर होगा घर का माहौल आप अच्छा रखिए पॉजिटिव थिंकिंग्स बना के रखिए बच्चे अच्छा करेंगे कार्तिक का कोई सोशल प्लेटफॉर्म यानी सोशल मीडिया पे कोई अकाउंट ही नहीं हो और दिन में वो बोलता है कि आठ दस घंटा जैसी पढ़ाई करता था आपका कितना सहयोग उसमें रहा सर सोशल मीडिया मुझे जहाँ तक पता है व्हाट्सएप uh, तक की जरूरत बच्चे को पढ़ाई के लिए से रिगार्डिंग और अपने ग्रुप के साथ अटैच होने के लिए चाहिए वहाँ तक कार्तिक को इसकी जरूरत महसूस होती है वो व्हाट्सएप तक सीमित रहता है उससे ऊपर की जरूरत ही महसूस नहीं हुई और इतना समय दरअसल होता नहीं है यही प्रिपरेशन के टाइम में जहाँ पे बच्चे को इसकी न उसकी जरूरत है न उसे कभी इसका एहसास हुआ तो बाकी का टाइम वो पढ़ाई पढ़ाई में डिवोट करे यही उसके लिए उसकी चाहत है और ऐसा ही वो करता रहे समाज गति मारतो सोशल प्लेटफार्म यूज करवा मार्तिक बसंत जणे आ वकते बाजी मारी छे 99.99 मेडवी बड़ौदा शहरनी साथे साथे हमारे साथ उनके मदर भी जुड़े हुए हैं क्या कहना चाहोगे आज कार्तिक ने पूरे बड़ौदा का एक नाम रोशन जैन सर बहुत अच्छा लग रहा है और बहुत अच्छा लग रहा है और आई आश्रम को बहुत मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि सभी बच्चे कर सकते हैं सभी बच्चे में वो मतलब पोटेंशियल होता है बस वो टाइम से करे कभी कम और ज्यादा हो सकता है पर कंसिस्टेंस बनाए रखे तो कुछ भी कर सकते हैं आपका सभी बाबत मानता था वो बिल्कुल मतलब बात क्या वो पढ़ने में लगा रहता था मतलब मुझे ये बात की बहुत खुशी है कि मुझे बोलना नहीं है कि तुम पढ़ो मतलब... वो अपने खुद तरह का जी जी बिल्कुल तो ये मुझे बोलना नहीं पड़ता हाँ मैं और बाकी बच्चों के लिए भी मैं ये बोलना चाहती हूँ कम और ज्यादा करो बट हर दिन पढ़ो हर दिन कुछ मतलब पढ़ना है गुड थिंग्स कौन सी थी गुड हैबिट उनकी कौन सी गुड थिंग्स यही कि मतलब डिस्ट्रैक्ट नहीं होता था इधर मतलब ये है લક્ષ્ય જ નતું ત્યારે કાર્તિક વસંતે જે આશ્રમ માં ભણી અને ભાવિ ઉજ્જવળ કર્યું છે ती हो बता रातोंगरा पे एक परिणाम प्राप्त सर क्या कहना चाहोगे आईटी आश्रम में आज खुशी का जश्न मनाऊ बिल्कुल बिल्कुल खुशी का जश्न है जब बच्चे बहुत अच्छा करते हैं तो वही हमारे लिए सबसे खुशी की बात होती है और आईटी आश्रम के बच्चों ने बड़ौदा के स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छा किया है और ये तो फर्स्ट स्टेप है अभी तो बहुत आगे जाना है उनको जेई एडवांस क्लियर करना है टॉप आई में जाना है ये हमारी कोशिश रहेगी जिन बच्चों ने सक्सेस यानी जितना गोल अचीव करना चाहते थे उन्होंने चेक कर लिया लेकिन इन बच्चों की क्या बात है जो अपनी पढ़ाई में वीक रहते थे कभी कभी कॉन्सेंट्रेट घुमा देते थे कभी कभी बेड हैबिट में चले जाते उनको क्या संदेश मैं तो यही कहूंगा कि बैड बच्चे तो अच्छे होते ही हैं बस उनके उनको मॉनिटर करना पड़ता है देखना पड़ता है और सबसे बड़ा रोल ऐसे बच्चों के लिए इंस्टीट्यूट तो करता है हमारी तो कोशिश होती है कि जिस बच्चे का जहाँ पे जो स्टैंडर्ड है कोई अगर नाइन्टी परसेंटाइल है तो नाइन्टी पे जाए कोई अगर नाइन्टी वाला है तो नाइन्टीन नाइन पे जाए 90 वाला है तो 95 पे जाए मतलब तो तो बच्चे का जो कैलिबर है उसको उस करके कलीबर से ऊपर लाना है लेकिन बैड हैबिट के लिए तो ये बात यहाँ से नहीं इंस्टीट्यूट से नहीं घर से शुरू होती है तो उसके लिए तो उनके माता पिता का रोल बहुत ज्यादा है क्योंकि हम हमारे पास बच्चा चार घंटे या तीन घंटे या दो घंटे के लिए होता है लेकिन घर में तो 20 घंटे 18 घंटे 15 घंटे होता है और कोई किसी भी बच्चे की आदत एक दिन में खराब नहीं होती है। उसके लिए वर्षों अब अच्छी आदत बनाने में लगता है तो खराब होने में भी काफी दिन लग जाते हैं उससे आधा टाइम तो लगता है तो उसके लिए उनके माता पिता का ऑब्जर्वेशन है उसके लिए वो कोशिश करें हमारे पास ले आए हमारे टीचर से बात करें काउंसलर्स को लेके जाए कोई भी आदत छोट अच्छी बनाई जा सकती है और नॉर्मली जो हम लोगों के पास पढ़ने वाले बच्चे हैं उन सब की आदत अच्छी ही होती है अदरवाइज इस तरह की कोचिंग इस तरह के प्रोग्राम में वही लोग पार्टिसिपेट करते हैं जो काफी अच्छे बच्चे होते हैं कार्तिक भशन के साथ साथ कई विद्यार्थियों ने बाजी लगाई है फ्यूचर के लिए वेल विशेष क्या देना चाहूंगा मैं यही वेल विश देना चाहूंगा कि ये तो जेई मेन एक एग्जाम एक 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 है लाइफ में हजारों एग्जाम होंगे अभी जेई एडवांस का एग्जाम है जो आपको इंडिया के टॉप कॉलेज में प्लेस कर देगा लेकिन उसके अलावा भी जिंदगी के एग्जाम खत्म होते नहीं है तो जो मेहनत आपने शुरू किया है जो वैल्यू सिस्टम के साथ जो एथिक्स के साथ मेहनत आपने किया है क्योंकि असली मेहनत एक तो मेहनत और दूसरी बात एक सही डायरेक्शन में मेहनत और सही नियत से मेहनत जिसको बोलते हैं एथिक्स तो वो पूरी जिंदगी बच्चों को फॉलो करना पड़ेगा ये जो भाग दौड़ है मतलब शॉर्टकट से कुछ चीजों को हासिल करने का कोई तरीका नहीं है हार्ड वर्क एथिक्स के साथ

છે માહોલ જોવા મળી રહ્યો તમામ વિદ્યાર્થીઓને શુભકામના પાઠવવામાં આવી રહી છે તેઓના ભાવિ માટે તેઓના ભાવિ ઉજ્જવળ માટે મિત્રો જિંદગીની પણ પરીક્ષામાં ઘણા બધી રીતે સફળ થો ઘણી બધી રીતે એથિક્સ અને નોમ સાથે જીવો તેવી પણ બાબત અહિયાં શીખવાડવામાં આવી રહી છે આવો જ જશનો માહોલ અને આવી જ તેઓને ભવિષ્યની શુભકામના પાઠવા માટે સ્પાર્ક ટુડે ન્યૂઝ પણ આ તમામ વિદ્યાર્થીઓને શુભકામના પાઠવી રહ્યા છે કે ભવિ તમારું ભાવિ ઉજ્જવળ થાય તે માટે ઉત્તરતર પ્રગતિના શિખરો સર કરો કેમેરા રવિ સાથે હું બિરાઈ સ્પર્ક ટુડે ન્યુઝ